एक साथ दो मूवी देख ली एक दिन में, 2 मूवी मतलब 6 एज कितनी थी उस समय? अपनी 22 साल 23 साल। अभी कब हुआ टीवी देखना, मतलब मूवी देखना तो क्या कि पढ़ते हैं ना तो उतना टाइम नहीं मिल पाता है, 2-3 घंटे काफ़ी होते हैं टाइम वेस्ट करना, इसलिए गाने में रील में 2-4-5 मिनट बस दिमाग फ्रेश कर लेता हूँ, वरना जब टाइम होता है तो मैं खूब देखता हूँ। पापा को भी टीवी देखने का बहुत शौक है। तो मतलब जैसे 1 घंटा पढ़ लिए, फिर थोड़ा सा ब्रेक ले लिया, हाँ। फिर वो चाहिए, फिर थोड़ा रिवाइव हो जाते हैं, हाँ फिर चालू हो गई पढ़ना। हाँ ये कर लेते हैं। हाँ। अब तो मैं गाने भी कई महीनों में जाके सुनता हूँ। ठीक है। जब पढ़ाई नहीं होती तो खूब देखती हूँ। एक ने 8-9 साल रहे हैं, इसकी दवाई ली थी क्या कोई? हाँ, सीकरी की मैंने पहले तो यहाँ पे इनके माथुर से ली थी, करीबन 5-6 महीने। फिर एक शिवचरण गुजर था यहाँ पे महुआ में, उससे ली थी। उससे लेते तब फायदा था, लेकिन जब जितेंद्र मीना था हमारे करौली में ही, वो बहुत सस्ता ट्रीटमेंट था, 50 रुपये फीस लेता था, अपनी दे देता दवाई वहाँ से, सरकारी दवाई 1-2 बाहर की लिखता था, तो उसी से सही हो गई 2-3 महीने में। और ये हो गया सांप। लेकिन जब उन्होंने दवा दी थी ना, तो उनकी दवा से यानी क्या हुआ कि सफ़ेद ज़्यादा होता था मेरा मुंह, लेकिन वो दवा दी तो उसके बाद खत्म हो गया वो तो। और ये सपने जो आते हैं सक्सेस के, और भाई एग्जाम में हो गए सेलेक्ट या नहीं हुए, ऐसे आ रहे हैं अभी तो? हाँ, ऐसे भी आ जाते हैं, एग्जाम देने वाले भी आ जाते हैं, पढ़ने वाले भी आ जाते हैं, मतलब प्रोसेस रिलेटेड ही आते हैं अपने लिए। ठीक है सर। कभी 1-2 नंबर से रह गए, ऐसे भी आ जाते हैं। तो ये जो बता रहे हो लीडरशिप भी रही है, डॉन भी रहे हैं, तो उसमें मतलब गैंग भी बन गया था क्या स्कूल कॉलेज टाइम? हाँ, मतलब साथ में पढ़ते हैं तो 5-6 लड़के साथ में रहते ही हैं। और फिर करती तोड़ ताड़ी भी हो जाती है, उसमें गुस्सा आ जाए? नहीं, मैंने कभी नहीं तोड़ा स्कूल में, सार्वजनिक संपत्ति को मैंने कभी नुकसान नहीं पहुँचाया। अच्छा, होश आवास में रहेगा। हाँ गुस्सा भी होश में करते हो? हाँ, जब गुस्सा अपने को भी नहीं तभी मारना? करता हूँ जब दूसरा सामने वाला गलती करता है। अपनी गलती होती है ना तो मैं बिल्कुल गुस्सा नहीं करता हूँ, माफ़ी मांग लेता हूँ, लेकिन माफी मांग लेते हो क्या? हाँ, सॉरी बोल देता हूँ मैं। हाँ, गुस्सा होता है, गुस्से हो गया, और ये है कि घर वालों छोटा हूँ। लेकिन अगर जैसे सामने वाले की थोड़ी सी भी गलती है तो इतना तगड़ा गुस्सा आता है। एक एंटी पार्टी से लड़ाई चल रही थी हमारी कई वर्षों से, उनके घर में कोई रह रहा था रिलेशन का, तो उसने गलती कर दी थी, सार्वजनिक जगह पे बोल रहा है मेरी मेरी, तो मैंने उसको वहाँ पे इतना तगड़ा मारा जो हॉस्पिटल में जाने लायक चल रहा तो और उसने घर वाले भी बुला लिया, तो भी मैं मतलब दबा नहीं उनसे। लेकिन गलती उसी की थी, इसलिए वो भी चुप रहे। फिर कर दिया जो कर दिया, फिर चकराना नहीं। हाँ अब एक्सीडेंट हो गया, गिर गए पड़ गए, लेकिन जब संभले हाँ तो ऐसा नहीं रो के हो गया ये हो ना। गया, चलो आगे इलाज के लिए हाँ खुद ही संभल गए। मतलब हाँ, ऐसे घटना तो बहुत ही डरपोक प्रवृत्ति नहीं है ना। जो डर लगता है वो तो लगता भी है कि कहीं ऐसे कोई सरी थोड़ी देना है, हाँ। आबैल मुझे मार तो नहीं है ना। हाँ, अब जैसे मैं एक बार तार भी लगा रहा था तो फेस 230 के भी पूरे बढ़ गया, सामने बिजली जैसी चमक गई, तो अब उस टाइम तो कुछ नहीं हुआ, लेकिन उसके बाद जो शरीर में होती है घबराहट भी हो जाती है। हाँ हाँ होती है, वो तो होती है। अब ट्रेन पीछे पड़ गई है आपकी तो भागोगे ही ना। हाँ, भागेंगे। ये थोड़ी रोकेंगे उसको, बेवकूफ़ी है। फिर देखो पर उस समय डिसीजन ले लेंगे कि भागना है ना, ये है ना। दूध पसंद है, घर वाले पढ़ाते थे मेरे को खेल पसंद थे, जल्दी नाराज़ हो जाता था, ईगो हर्ट हो जाता है, माँ को कोई गलत बोले तो गलत बात लगती है, गुस्सा करता हूँ, पछतावा होता है बाद में। ठीक है, अभी कोई टेंशन नहीं है, मस्त है। सर्दी में सारी परेशानियाँ बढ़ती है, खांसी जुकाम और डैंड्रफ 2007 से है, और इसीलिए गर्मियाँ पसंद है क्योंकि सर्दी में ये 2 चीज़ें बढ़ जाती है। राइट सर, धीरे धीरे बाल कम हो रहे हैं। खांसी, सर्दी होती जुकाम होता है, जुकाम खांसी में परिवर्तित हो जाता है और जुकाम उसमें चला जाता है। खांसी
सोने बैठने उठने लेटने चलने फिरने सुबह शाम रात दोपहर ठंडा गर्म हवा खांसी पानी होती है अधिकतर मेरे को जब मैं खाना खा लेता हूँ ना, आफ्टर मीटिंग। तो उसके आध घंटा तक तो खूब अच्छी खांसी उठती है, फिर ये स्लो हो जाती है। बहुत अच्छा बोल लिया हमने तेरे से। अब मतलब याद नहीं आएगी। फिर धीरे धीरे कम हो जाएगा। नहीं बोलूँगा तो बहुत कम उठेगी, बोलूँगा तो ज़्यादा उठेगी। जैसे मैं आपसे बात कर रहा हूँ ज़्यादा उठेगी। इस खांसी के मारे तो मेरी मम्मी मेरे को दूध नहीं देती घर पे। वो दूध पसंद है? हाँ डिजायर मिल्क। तो दूध पीने से बढ़ता है क्या, इसलिए नहीं देती क्या वो? ऐसा नोट थोड़ी करा होगा, तो वो खुद ही अपने ही परहेज है उसकी। नहीं, मम्मी कहती है कि दूध में क्या चिकनाई होती है कि आपको थोड़ी लगता है ऐसा? नहीं, चिकनी चीज़ों के लिए मना कर देती है इस टाइम। नहीं, आपको भी लगता है कि चिकना खाता हूँ तो खांसी बढ़ती है, ये बोल रहा हूँ। बताया तो था आपने भी मुझे। हाँ बताया था। मैंने तो ऐसा कोई नोटिस किया नहीं, क्योंकि उस टाइम मम्मी देती नहीं है, ना घी देती है ना दूध देती है। अरे आप यहाँ तो अब खा रहे हो ना, आप तो सब ना नहीं खा रहे? अच्छा। नहीं खा रहा, यहाँ पे पीजी में रह रहा हूँ 2 महीने से, बिल्कुल कुछ नहीं खा रहा, एकदम सूखी रोटी। मिलाया ही नहीं, इसलिए कि मैंने जब खांसी सी हो जाएगी तब ले आऊँगा। विंटर से अल्टरनेटिव सियाटिक एंजाइटी। Injustice. Cannot do it. Offended easily. Eating out. ऐसे कुछ खाओगे जब नहीं, फुल खाना खाते हैं जब, उसके बाद बढ़ती है खांसी। ऐसे चलते चलते कुछ खा लिया, उससे कोई फर्क नहीं। वैसे तो नॉर्मली जैसा है, जो सुबह शाम आपका आलू भर गाड़े पेट खाता हूँ भर तब। पेट मील, हाँ। कफिंग मील आफ्टर। और अगर मैं शाम को दही छाछ ले लेता हूँ, जुकाम होने की संभावना ज़्यादा रहती है मेरे को। सुबह समय से नहीं आती है। और मुझे फीका ज़्यादा पसंद है। अच्छा, हाँ, मतलब मैं चीनी डालना पसंद नहीं करता हूँ। जैसे दूध में मैंने कभी चीनी नहीं डाली, अगर गुड़ है तो गुड़ से पी लूँगा, नहीं।
कारण वैसे ही। आपको पता है उसमें हम्म? कैसे बनता नहीं है? नहीं ऐसी कोई बात नहीं है, ये नुकसान करता स्वाद। है इसलिए। नुकसान की बात है ना, हाँ नुकसान करता है ना, यही बात है। हाँ चीनी बचपन में कह दिया पापा ने कि नुकसान कर दी चीनी, ठीक है बैठ वही गया चल मालूम है। हाँ सिगरेट पीते? नहीं, नशा तो कोई भी नहीं है। अफेक्टेशन आ जाना चाहिए। अभी करते सही है। एक बार लत लगी मेरे को 9वीं 10वीं में गुटखा खाने की लेकिन वो तभी छूट गई। अच्छा, हाँ। क्योंकि वो ये चीज़ होती है, कोई कोई लड़के मिल ही जाते हैं। हाँ वो तो खैर ऑब्वियस है। छोटा रहा हूँ डैंड्रफ। डेंड्रफ में सर कभी कभी खुजली बहुत तगड़ी होती है, ऐसा लगता है सर को खाल के काट दे। वाइट हाँ? कलर का होता है क्या डैंड्रफ? कलर कौन सा है? वाइट ही होता है कलर तो खैर इसका। खुजली ज़्यादा है। हाँ पहले तो इसमें फुंसी होती थी छोटी, अब तो खैर नहीं हो रही। अच्छा, हाँ सर में तो बहुत रोग बदल गए, इसमें तो कभी खुजली भी हो गई, कभी इसमें क्या है